एक आसूस का वीवोबुक लैपटॉप जिसको सालों भी ऐसे छोड़ देंगे तब भी इससे आगे नहीं बढ़ेगा। क्यों? क्या हुई? क्योंकि इसमें लगी हुई हार्ड ड्राइव जिसकी वजह से लैपटॉप बहुत ज्यादा स्लो है। फटाफट से लैपटॉप के सारे स्क्रू खोल के लैपटॉप को बड़ी ही सावधानी पूर्वक खोल लेंगे और लैपटॉप से हार्ड डिस्क को बाहर निकालेंगे और उसकी जगह पे ईवीएम की 128 GB SATA SSD को लगाएंगे, जिसकी वजह से लैपटॉप में थोड़ी बहुत स्पीड आ जाएगी। लैपटॉप में SSD को इंस्टॉल करके लैपटॉप को बड़ी अच्छे से पैक कर देंगे और स्क्रू से अच्छी तरीके से कस देंगे और SSD में ऑपरेटिंग सिस्टम डाल के लैपटॉप को बढ़िया तरीके से रेडी कर दिया। अगर आप भी अपने कछुए लैपटॉप को खरगोश बनाना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना।